आयोजक है मटकू मंगलम टावर गोलघर गोरखपुर। देश व प्रदेश में 73वें गणतंत्र दिवस की रही धूम, जश्न में डूबे रहे सभी देशवासी। सीएम ने 73वें गणतंत्र दिवस पर अपने आवास पर किया ध्वजारोहण, गणतंत्र दिवस की दी बधाई। कहा, भारत को नहीं कर सकता कोई नजरअंदाज, संविधान देश के नागरिकों को देता है सम्मान। तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर एडीजी जोन ने अपने कार्यालय पर ध्वजारोहण कर झंडे को दी सलामी। कार्यालय में कार्यरत कर्मचारियों को दिलाया देश की अखंडता व कर्तव्य निष्ठा की शपथ। मंडलायुक्त रवि कुमार एनजी ने 73वें गणतंत्र दिवस के अवसर पर कमिश्नरी परिसर में ध्वजारोहण कर झंडे को दी सलामी। वीर शहीदों को किया नमन, देश हित में काम करने का लिया संकल्प। तिहत्तरवे गणतंत्र दिवस के अवसर पर जिलाधिकारी विजय किरण आनंद ने कलेक्ट्रेट परिसर में ध्वजारोहण कर झंडे को दी सलामी। कर्मचारियों को दिलाया देश की अखंडता व निष्ठा की शपथ। 3 मार्च को सभी नागरिकों से घर से निकलकर मतदान करने की अपील। गोरखपुर विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर राजेश सिंह ने 73वें गणतंत्र दिवस के अवसर पर ध्वजारोहण कर झंडे को दी सलामी। देश को आजाद कराने वाले वीर शहीदों को किया नमन। पुलिस लाइन में मुख्य अतिथि के रूप में पहुंचे जिलाधिकारी विजय किरण आनंद ने 73वें गणतंत्र दिवस के अवसर पर ध्वजारोहण कर परेड की ली सलामी। किया परेड का निरीक्षण, जनपद में अच्छा कार्य कर रहे पुलिस कर्मियों को प्रशस्ति पत्र व मेडल देकर किया गया सम्मानित। तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर नगर आयुक्त अविनाश कुमार सिंह ने नगर निगम में ध्वजारोहण कर झंडे को दी सलामी। महानगर के विभिन्न चौराहों पर लगे महापुरुषों की प्रतिमाओं पर माल्यार्पण कर दी उन्हें श्रद्धांजलि। गोरखपुर में बुधवार को पाए गए 228 नए कोरोना संक्रमित मरीज, 3 की हुई मौत। जिले में घट रही है एक्टिव केस की संख्या। अब एक्टिव केस की संख्या हुई 1850। सीएमओ डॉक्टर आशुतोष कुमार दुबे ने की पुष्टि। एसपी साउथ ने पुलिस ऑफिस कार्यालय पर 73वें गणतंत्र दिवस पर ध्वजारोहण कर झंडे को दी सलामी। देश की अखंडता व कर्तव्य निष्ठा की सभी अधिकारियों व कर्मचारियों को दिलाई शपथ। और गणतंत्र दिवस पर नौकायन पर हजारों की संख्या में पर्यटकों की उमड़ी भीड़। नागरिकों ने विभिन्न प्रकार की बनाई रंगोली। वोटिंग का लुत्फ उठाते दिखे नागरिक। स्वर्गीय जनरल विपिन रावत को रंगोली के माध्यम से दी श्रद्धांजलि।